but not related to KCS Educate. But fortunately or unfortunately related to KCS Educate, I can't tell. But basically, every year we try to conduct this type of program because you people are in final, because you are more busy earning say money, or somewhere you are say doing your research, or you are going outside India. Some of you are going outside India also. So that's why we people conduct this type of program. And only reason to conduct this program, help student India. As Ojaswi sir has told you that because I started my career in Bhilai as a teacher in Bhilai in 2010. And I want to stay in Bhilai only for 4 months. But fortunately or unfortunately, again I'll use both the words, some of the students stopped me at that time in 2010 for more than 4 months, because it is not easy to travel from Delhi to Raipur every week. Kehne ke liye plane se aate hain, but it is not easy to travel every week and continuously manage this thing. That zero absent. I want to tell you, for last 11 years, it is about 11 years, and continuously I am coming without zero absent. And it is, I think, because of somebody is there, you say God or some light or somebody, Guru or Allah or somebody is there who is directing me, who is motivating me, who is helping me to come continuously and share whatever I am having. So my dear student, it was not easy, but now I cannot stop it. Reason is HSI. Because Help Student India is working not only in your Bhilai. We are not helping only Chhattisgarh students. We are helping students of Delhi as well as Uttar Pradesh. And we are helping as many as possible students. Maybe they are preparing for competitive exam, or we are interested to help them in sports, or we are even guiding nowadays in Delhi center, we are guiding 4th, 5th, 6th standard students also. Because you know very well, in all the schools, whatever it's government school or private school, whatever they are doing, we are just helping them to perform better in their academics, try to improve their say quality of education. So they can fight with all the students who are studying in public schools and getting good community, getting good friends around them. We want to make them also to fight such type of students. So we are helping in Delhi 3rd, 4th, even 5th, 6th standard students. My dear student, why I called you? Because I am in Delhi. All of us are having same type of energy. Synergy, if synergy is there, if we all connected together, then we can do the miracle wherever we are. Most of you are doing your BTEC in a nice manner. Most of you are going to get a good job or going in research. But I want to share with my thought with you that why not we give a touch of humanity in your engineering. As one word, one in fact coined by Mr. Anshul, education engineering. We need now education engineering. We need, somebody should take a step, so try to make this word real, education engineering. Whatever students here in say Chhattisgarh or in UP, wherever we are meeting them, we find they have studied till their 11th and 12th, but they don't have actual knowledge of whatever they have studied. So that's why we are trying to help them in these areas. In 1996, we were in Kanpur. We some friends together, came together and started in the name of Vidyarthi Sahayata Kendra. Because when I started this Vidyarthi Sahayata Kendra, before that, I was earning 150 rupees per month. 150 rupees ek mahine mein. And we were at that time studying and earning only 150 rupees. And in that 150 rupees, ek mahina kaatna, aap samajh sakte hain kitna majbooti se, mushkil se. Ya main to bolunga, bada anandayak katta tha. Jab kabhi kabhi khali pet hota tha, to bada maza aata tha padhne. Aur bada challenging lagta tha. Bahut hi romanchkari lagta tha. लेकिन उस समय कई बार ऐसा करता था
वैभव जी कोई कंधे पे हाथ रख दे, कोई किताब दे दे, थोड़ा हम भी एक्स्ट्रा पढ़ लें, कोई आपके बोले घबराओ नहीं, हम साथ में हैं। That feeling we were having at the time of engineering. Even I walk 5 to 6 kilometers for college and coming back from engineering college. And we think like this, tuitions padhata tha main actually. Dheere dheere wo alag baat hai ki 96 mein hi dheere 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 150 se 10,000 rupees pe pahunch gaya. Dher sare tuitions padhate padhate. 4 baje subah uthna, raat ke 12 baje sona. Daily ka routine. And I was enjoying that period. But उस period ने मुझे बहुत कुछ सिखाया और हमारे 3-4 साथी जो हम लोग मिले, एक plan किया कि ये ऐसे students जो वाकई उनके पास capability है और कहीं ना कहीं उनको ऐसे resources नहीं मिल पा रहे, वो perform नहीं कर पा रहे, तो क्यों ना उनका साथ दिया जाए। तो हम जब खुद students थे तब हम लोगों ने मिलके जो trustee आज भी इसके साथ जुड़े हुए या बाद में जुड़े, हम सब ने मिलके ये सोचा क्यों ना ऐसे students की help की जाए। क्यों, ये बात मैं कविता के माध्यम से रखूंगा। आप जानते हैं मैं कविता लिखता हूं और स्पेशली आपके लिए भी लिखता हूं, तो हर बार हर समय के लिए कुछ कविता है, तो मैं ये बात आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। क्या है इस कविता में, यूं ही जिंदगी आसान हो जाएगी। आसान मतलब आसान हो जाएगी। एवरीबडी इज रनिंग इन दिस वर्ल्ड, एवरीबडी, इवन यू पीपल। व्हाट इज रैंक इन IIT JEE? बोला जी इसका 500, जी मेरा तो 700 ही है। वो भी 1200 वाला दुखी घूम रहा, इसका 500 मेरा 1200। वो जी इसका कितना पैकेज लगा, 50 लाख, मेरा तो लगा 10 लाख। 50 लाख का पैकेज लगने के बाद, अमेरिका पहुंचने के बाद फोन कर रहे हैं, सर बहुत बोर हो गया कोडिंग करते करते, सर बहुत बोरिंग टाइप जॉब लग रहा है, सर कुछ मजा नहीं आ रहा है, कुछ इंटरेस्टिंग बताओ, कुछ डिफरेंट बताओ। एंड आई एम गेटिंग सो मेनी कॉल्स फ्रॉम सो मेनी स्टूडेंट्स एंड दे आर शेयरिंग देयर व्यूज कि सर दो दो घर है, दो दो गाड़ी है, मर्सिडीज भी है, BMW भी है, मजा नहीं आ रहा। सो दैट्स व्हाई वी प्लान कि जब आप फाइनल ईयर में पहुंचेंगे तो जो मेरे अंदर विचार है वो आपके साथ शेयर करें और आपसे ये कहने की कोशिश करें कि कहीं ना कहीं आप भी उस मानवता के एंगल को सोचो। आपको बताऊं क्या है वो कविता, फिर उसके बाद कुछ रियल स्टोरी आपके सामने रखेंगे। वी आर नॉट सेइंग अटैच विद HSI, नो, वी आर नॉट इंटरेस्टेड। इफ समहाउ यू कैन कम एंड मीट विद द स्टूडेंट्स, दैट इज ग्रेट थिंग। व्हाई? बिकॉज अभी आपने देखा होगा एक केशव स्टूडेंट है, वो अक्सर आपके स्टूडेंट से मिलता रहता है। पल्लव गोयल चाहे ज्यादा नाम लेता रहता था, कुछ बच्चे भी गुस्सा हो गए उससे, बार बार उसी का नाम लेते हो आप। वो अक्सर आके मिलता है, उसको आना है, कुछ क्लास लेना है, उन बच्चों से इंटरेक्ट करना है, तो वो भी मिलता रहता है। वो आप कर सकते हो कभी भी आके उनसे मिलना है, कुछ शेयर करना है, कुछ नई टेक्निक है, कोई नई थॉट है। कई स्टूडेंट है जो आके कुछ स्टूडेंट एक्सपेरिमेंट करके उनको दिखाते हैं क्लासेस में, दैट यू कैन डू। बट व्हाट वी वांट एक्चुअली, वी वांट कि आप जहां भी हो वहां कहीं ना कहीं किसी के चेहरे पे स्माइल लाके तो देखो, जिंदगी यूं ही आसान हो जाएगी। तो कविता कुछ ऐसे है, पहली दो लाइन आपके लिए, कभी अपने गम में मुस्कुरा कर तो देखो, कभी अपनी हार पर खिलखिला कर तो देखो, जिंदगी यूं ही आसान हो जाएगी। कभी किसी की खुशी को बढ़ा कर तो देखो, कभी किसी की खुशी को बढ़ा कर तो देखो, कभी किसी की जीत में जश्न मना कर तो देखो, जिंदगी यूं ही आसान हो जाएगी। कभी मेरी होली के रंग में रंग के तो देखो, कभी सेवइयों की मिठास खिला कर तो देखो, जिंदगी यूं ही आसान हो जाएगी। कभी गुरु पर्व का प्रकाश फैला कर तो देखो, कभी एक दूसरे का त्योहार मना कर तो देखो, जिंदगी यूं ही आसान हो जाएगी। एवरीबडी इज टेलिंग अर्न मनी, हैव अ बिग कार, हैव अ बिग हाउस, वेयर इज द ह्यूमैनिटी? हु इज टेलिंग दिस थिंग? हु इज एंड व्हाट वी आर गेटिंग? वी आर टेलिंग द ट्रूथ। ओजस्वी जी भी बोले, दिल से बोल रहे थे,
we are enjoying the life. If somebody come and ask me how much you are satisfied, you know what I say? 100%. 100% satisfied. What I want? Nothing. Rishabh Kumar ji aake baithe, ye kaafi hai. Abhi thodi din mein pata nahi kis company mein wahi rahoge. Are ye 555 rank wala banda kehega rank bhi aap karte hain hamari. Are aake aap baithe, I am happy. What I want? Nothing. And it is all whatever I am getting, it is because of you. So much powerful of you. Even you have not shared anything, you have shared your time and feelings with me at that time. That's why I am happy today. So imagine if you share something which you have extra, then how much other people are going to enjoy your things, and then how much you are going to be happy. Delhi mein hum log Help Student India ka project chalate hain. कुछ बच्चों को हमने वेस्ट दिल्ली के स्कूल से सेलेक्ट किया और उनको पढ़ाना शुरू किया 10th से. 10th में ऑब्वियसली 9th तक उनको वो एजुकेशन नहीं मिली. 10th में हमने उनको पढ़ाना शुरू किया और सोचा एनटीएससी क्वालिफाई करा दे. मैं पढ़ाता था, अंशु जी पढ़ाते थे, संजय जी थे, हम तीनों लोग पढ़ाते थे, कोई एनटीएससी क्वालिफाई नहीं किया. हमने उनको 11th में पढ़ाया. 12th में ऑगस्ट का टाइम था, यानी 12th का मिड था. एक बच्चा थोड़ा नटखट हो गया, पढ़ने में बहुत अच्छा था. मैंने उसको बुलाया और डांटा, गेट आउट, नहीं पढ़ाएंगे तुम, बेकार हो तुम. उसको डांट के भगा दिया. जनवरी में वो बच्चा आया, जनवरी 2019 जनवरी में वो बच्चा आया. इनफैक्ट फोन किया, अफजल यहां है भी जो दिल्ली सेंटर देखते हैं, अफजल को फोन किया, हम सर से मिलना चाह रहे. बोला जी क्या हुआ? बोला जी एनटीए में 98.4 परसेंटाइल आया है हमारा. तो लगा होगा कि एनटीए जो अभी एग्जाम जेईई मेन का होने लगा है, वो स्टूडेंट जिसके पास पढ़ने की सारी व्यवस्था नहीं थी, उसका 98.4 परसेंटाइल आया. जब मिलने आया तो हमसे मिल रहा था, तो ये लोग कुछ लिखवाते जैसे आप भी लिखे थे, याद है कि नहीं? कभी कभी लिखते फीडबैक कैसा लगा केसीएस, उससे कुछ एचएसआई के बारे में लिखवा रहे थे. उतने में उसके फादर ऑटो चलाते हैं, वो बाहर बैठ के धीरे से बताते हैं, सर आपको पता है क्या? मैंने कहा क्या भाई? सर आपने अगस्त में इसको डांटा था, ये उसके बाद घर गया. इस घटना को सुन के मेरी आंखों में आंसू भी आ गए. घर गया, फेसबुक पे कहीं फोटो थी आपकी, इसने वो फोटो का प्रिंट आउट निकाला और सामने लगा दिया और उस फोटो को देखता और कहता स्कूल जाना है, घर आना, कोई काम नहीं, सिर्फ पढ़ना है. एंड ही गॉट 98.4 परसेंटाइल इन जेईई मेन. एंड अपार्ट फ्रॉम दैट बैच अनदर स्टूडेंट गॉट अ गुड परसेंटाइल एंड बोथ जॉइन जो दिल्ली में आई टी दिल्ली में पढ़ते होंगे वहां का एक इंस्टीट्यूट का नाम सुना होगा, नेताजी सुभाष इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, जिसका नाम NSUT हो गया है सर. एंड दे जॉइन देयर, one in IT and another is also in one of the branch. So think, after they qualified, we are so happy with that. Imagine how much happiness inside me, you cannot feel it. That is what which is happening with us. Small thing you can do wherever you are, but everybody is telling khush mat raho, everybody is telling hamesha aap aage क्या होने वाला है, आगे कैसे होगा, कैसे करेंगे, क्या आप अपनी ही उधेड़ बुन में लगे हुए. हमने आपको इसलिए भी बुलाया कि लाइफ का एक ही पर्पज है, खुश रहना है. हमने आपको इसलिए भी बुलाया कि कोई फर्क नहीं पड़ता किसका क्या पैकेज लगा, किसका क्या हुआ. फर्क इस बात से पड़ता है कि उसे 4 साल बाद फिर आपसे मिलेंगे, पूछेंगे हाउ मच यू आर सेटिस्फाइड. इफ यू आर एबल टू से यस सर आई एम फुली सेटिस्फाइड. What do you want? Nothing, sir. I am enjoying the life, whatever I am having. Just go and ask the people around you and take the interview of 100 people. You'll find that 99 people will say they are not, even 99.9 will say they are not satisfied. So, my dear student, with this way, I want to give you the message. Try to share your happiness with somebody. Try to share whatever you get
whatever you are getting from the society, from your parents, from the people around you, if we together share this thing, then obviously this world is going to be the different thing. Continuously, this not only this country, even whole world is forgetting about for which we people are in this life. People ask me why we people are human being? Only because of humanity. But somebody has dialed the wrong number in our mind. Why we people are here? Earn as much as possible. Spend as much as possible. Somebody, one of the businessmen, he was telling me how to do the business. I want to share with you. And he was also, in the end, like beeping in front of me. He's a businessman having at least 4-5 shops in Delhi, having 2-3 houses in Delhi. वहाँ पे एक घर होता है कोई 5-4 करोड़ का, ऐसे उसके 4-5 घर, 4-5 shops. हमने उसका एक building KCS के लिए किराए पे लिया, rent पे लेते हमने लिया, और उसको हमने बोला, हमारा वो center चल नहीं रहा था, हमने बोला साहब इसको बंद करना है, इस सेंटर को बंद करना है क्योंकि चल नहीं रहा है. तो वो पता नहीं, मुझे नहीं पता था कि पहले वो बिजनेसमैन टाइप है, बोला कि कोई घबराने की बात नहीं, आप रेंट कम कर लो और इसको चलाओ. हम लोग ठीक है जी, रेंट कम हो गया तो शायद हम लोग कुछ बैलेंस करके इसको और एक साथ देखते हैं. 3-4 मंथ के बाद वो सेंटर नहीं चला. मैंने उनको बुलाया, साहब ये हम लोग सेंटर छोड़ेंगे और जो नोटिस होता है 1 मंथ का वो आपको दे रहे हैं. तो उन्होंने कहा ठीक है जी, खाली कर दो, नहीं चल रहा है. 1 मंथ के बाद वो आए, बोले जी अब आप कल खाली कर रहे हैं तो एक काम करते हैं, बैठिए जरा हिसाब कर लेते हैं. मैंने कहा हाँ जी साहब करिए. बोले जी आपने 4 महीने पहले रेंट नहीं बढ़ाया और हमने ऊपर से कम कर दिया कि आपका चल नहीं रहा है, तो अब आप छोड़ रहे हैं, तो आपको वो पिछले 4 महीने का बढ़ा हुआ रेंट देना है प्लस जो हमने घटाया था वो भी देना है. मैं थोड़ा सा एकदम गुस्से में आ गया. श्रीमान जी क्या बात कर रहे हो, हम तो तभी छोड़ रहे थे. मैं थोड़ा सा, बेचारे 80 इयर्स के थे, लेकिन वो थोड़ा सा गर्म खून हो जाता है कभी एक्साइटमेंट. मैं गुस्से में आ गया, क्या बात कर रहे हो भाई. और वो मुझे क्या बोलते, अरे बेटा कूल कूल. मैंने कहा कूल कह रही है. फिर धीरे से पता क्या बोलते, बेटा आपको बिजनेस करना ही नहीं आता. मैंने कहा क्या हुआ जी. बोले जी हम तो आपसे कह रहे थे अगर आप दे देते तो मेरा फायदा हो जाता, आप नहीं देना चाह रहे हो तो मत दो. यू डोंट नो हाउ टू डू द बिजनेस. देन आई टोल्ड हिम आई डोंट वांट टू डू बिजनेस लाइक यू. यू आर 80 इयर्स, योर वाइफ इज 78 इयर्स, यू आर लिविंग अलोन इन द हाउस, योर ऑल सन्स आर लिविंग समवेयर इन द सेम सिटी, अर्निंग लॉट ऑफ अमाउंट, बट यू पीपल आर जस्ट नोबडी इज देयर टू केयर यू. व्हाट टाइप ऑफ थिंकिंग वी आर स्प्रेडिंग, what type of we people are going to be, think, if there is no humanity, if continuously we are going to lose our trust, then how we are going to survive, then what is the meaning of the world. That's why I want to share my feeling with you. My dear student, do whatever you are doing, do the best there. But Vaibhav ji, science ki khoj humanity se judi nahi hai, to atom bomb bahut hi gandi cheez hai. आपने बनाया बट वो नोबेल साहब दुखी होके गए, बोले हमारे नाम पे एक प्राइज देते रहना. मतलब आपने पान मसाला बनाया और जाते समय कैंसर का इंस्टीट्यूट खोल दिया जी, बचाते रहो, कुछ तो बताया हमने, कुछ तो पुण्य किया. प्लीज डोंट डू इट. जस्ट वट एवर यूर यूथ, यू आर द पीपल हु आर फुल ऑफ एनर्जी, हु कैन डू द वंडर्स. So much immense potential you people are having. So if here you try to contribute a little bit from your even time. Somebody was asking me, साहब मेरे पास पैसा नहीं है तो क्या कर सकते. मैंने कहा घर के सामने पार्क है, रोज सुबह साफ कर दिया, धन्यवाद. And what we people are telling you, we are doing it. Last year we started with one event. कि बर्थडे पे हम लोग केक को अब बंद करते हैं. जिसका बर्थडे आएगा सब लोग मिलके चलेंगे, एक पेड़ लगाएंगे और अगले बर्थडे तक चेक करा जाएगा किसका पेड़ ठीक चला, नहीं तो उस पे फाइन हो जाएगा.
So that guy सिर्फ ऐसा नहीं सिर्फ पेड़ लगाएगा वो पानी भी देगा उसको ख्याल रखना है पेड़ का सिर्फ फोटो नहीं खिंचाना है कि पेड़ लगाया न्यूज़पेपर में छाप दिया कि आज पौधे लगाए गए सो वी पीपल स्टार्टेड विद दैट क्या गया इसमें कितना भारी एक्सपेंसेस हो गया कुछ भी नहीं एंड सी व्हाट इज गोइंग टू हैपन जो आप आके खुद भी देखिएगा जो जहां केसीएस है उस जो पार्क था अगर आपने ध्यान दिया हो विदाउट ट्रीज था आप एक साल बाद देखिएगा चारों तरफ बड़े बड़े पेड़ दिखाई देंगे आपको एंड यू नो व्हाट इज गोइंग टू हैपन वी आर द हैप्पीएस्ट पर्सन आफ्टर वॉचिंग दोस ट्रीज दैट्स व्हाट आई एम टेलिंग यू शेयर योर हैप्पीनेस सो अगर आप ऐसा करेंगे तो चमत्कार कर सकते हैं इसी सिर्फ इस बात को शेयर करने के लिए आज हम आपके सामने आए आज आपको बुलाया और आशा करते हैं कि इन सब चीजों को आप फॉलो करेंगे क्यों क्योंकि आपकी पावर क्या है वो एक और कविता से आपके सामने रखी सूर्य की किरणों सा प्रकाश पुंज तुम सूर्य की किरणों सा प्रकाश पुंज तुम पवित्र नदियों की धाराओं का संगम तुम हर ओर प्रकाश ज्ञान का फैलाते तुम सबको खुशियों के जल में भिगो जाते तुम और यूं ही सफलता के नए नए आयाम बढ़ते जाओ तुम जय हो उन माता पिता की जिनकी हो संतान तुम यू आर हैविंग इमेंस पोटेंशियल आप भारत के भविष्य है नहीं परमानेंट है आप कुछ भी कर सकते हैं आपका पोटेंशियल अनलिमिटेड है बट माय एडवाइस इज दिस खूब कमाइए सब खर्च कर दीजिए एंड देन एंजॉय अनलिमिटेड कमाइए जी किसने मना किया है बट शेयर एंड आप कहेंगे साहब आप ऐसा कर रहे हैं बिल्कुल जो बात मैं पढ़ाते समय भी आपको बोलता था वो खुद भी करता था अगर मैं आपसे कहता था कि ऐसे अपने दिमाग को कूल करो तो पहले खुद पे एक्सपेरिमेंट करके देखा उस बात को कि ऐसे दिमाग को कूल कर सकते हैं तब आपको एडवाइस किया सो व्हाटएवर वी आर शेयरिंग वी आर डूइंग इट दैट्स व्हाई वी आर शेयरिंग विद यू वी आर नॉट इंटरेस्टेड कि आप एचएसआई में जुड़ जाओ एचएसआई के लिए कुछ करने लगो अगर मन है तो करो नहीं तो आप जहां हो वहां जरूर करो ये मन है इस वजह से आज आपको बुलाया तो आशा करते हैं हम सब मिलके कुछ अच्छा करेंगे क्यों क्योंकि अभी जो समाज चल रहा है या जो चीजें चल रही हैं जो धर्म जाति आई होप इससे ऊपर उठ के हम लोग कुछ बेटर सोचें दिस इज ऑल आपको कभी ऐसा सोचने का वक्त नहीं मिला आज मैंने आपको ऐसा सोचने के लिए मजबूर किया है क्यों किया है आपके पास जबरदस्त ब्रेन है आप टॉप कॉलेजेस में पढ़ रहे हैं आप साइंस के स्टूडेंट हैं आप कुछ भी कर सकते हैं आपको हर चीज के पीछे लॉजिक चाहिए तो मैं आपको बता रहा हूं आप खुद सोचिएगा थोड़ी देर में आपने अगर 100% कॉन्सेंट्रेशन से मुझे सुना है तो आपका दिमाग कूल हुआ है आप रिलैक्स्ड हुए हैं और लाइफ में कुछ भी नहीं है सिर्फ माइंड को कूल करना है और इस ड्यूरेशन में अगर आप सिर्फ मुझे सुन रहे थे तो आपका दिमाग 100% कूल हुआ है यानी आपने लाइफ को फुल एंजॉय किया है क्योंकि लाइफ सिर्फ अभी थी और इस वक्त है जिस समय हम आपसे बात कर रहे हैं और कुछ लाइफ नहीं सो माय डियर स्टूडेंट इन द एंड आई रिक्वेस्ट यू अगेन शेयर योर हैप्पीनेस विद समबडी देन आई एम टेलिंग यू योर हैप्पीनेस इज गोइंग टू मल्टीप्लाई नो नीड टू थिंक इट विल मल्टीप्लाई और नॉट आई एम टेलिंग यू एट दैट मोमेंट यू आर गोइंग टू एंजॉय दैट मोमेंट फुलेस्ट थैंक यू वेरी मच गॉड ब्लेस यू